वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम शिवम और आप देख रहे हैं कंप्यूटर टेक को। तो आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं कि 20 से 25,000 अगर किसी का बजट है और उसको एक गेमिंग पीसी चाहिए तो वो 20 से 25,000 रुपये में टोटल पीसी बिल्ड कर सकता है, जिसमें मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस सब कुछ होगा। वो पीसी 20 से 25,000 रुपये का है। अगर आपके पास मॉनिटर, कीबोर्ड है तो आप 12 से 13,000 रुपये में एक गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हो, जिसमें आपका ग्राफिक कार्ड इंक्लूड होगा। तो चलो जल्दी से वीडियो को बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं।